हेलो दोस्तों, पैर छू प्रणाम कर रही हूँ आप लोग को। प्लीज़ आप लोग देख सकते हैं कि हमारा घर पे अभी पानी ढुकने वाला है। दोस्तों आप सभी को दिखाती हूँ कितना ढेर सारा पानी भर गया अभी। आज सुबह ही 11 बजे से बारिश होने चालू हो गया। लाइट भी ऊपर से कट गया, रात भी था तो लाइट कट गया था। और बारिश आंधी तूफान इतना आया था और इतनी टाइम भी है, इतनी बारिश इतनी पानी से पूरा भर गया। अभी आप सभी को दिखाती हूँ बाइक करके। प्लीज़ दोस्तों आप लोग देखिए पूरा हमारी गली में कितना पानी भर गया है। अभी थोड़ा और ज़्यादा बढ़ेगा तो हमारे घर में पानी जाने लगेगा। आप लोग देखते रहिए। तो ये कितना ढेर सारा पानी, सब पानी भरा है। अभी बारिश फर्स्ट दूसरा टाइम बारिश हो रहा है, पूरा गंदा पानी भरा है, इसके लिए क्लियर नहीं हो रहा है। लाइट भी नहीं है। दोस्तों देखिए आप लोग कितना ढेर सारा पानी भरा है, पानी भरा है। दोस्तों यही सब इतना थोड़ा बचा है, पूरा ये पानी भरा है। देखिए आप लोग क्लियर नहीं हो रहा है, इतना अंधेरा हो गया है दोस्तों, दिखाई नहीं दे रहा है पूरा। देखिए कितना ढेर सारा पानी भर चुका है। देख रहे हैं आप लोग पानी की रफ्तार कैसे जा रही है उधर से, आप लोग देख सकते हैं। बहुत पानी, अभी थोड़ा ये थी होगा। देखिए यहाँ पे पूरा पानी है, पानी यही इतना बचा है। इसके ऊपर होएगा तो घर में पानी जाने लगेगा। दोस्तों क्या करें, अभी इस टाइम बारिश का टाइम नहीं था पर भी इतना बारिश हो रहा है। देख रहे हैं आप लोग कितनी मूसलाधार पानी गिर रही है।